नमस्कार भाइयों। एक भाई का सवाल आया था, भैया हड्डियों में से कट कट आवाज़ें आती हैं। कई बार जबड़े के पास जो है कट कट की आवाज़ आना, घुटनों में कट कट की आवाज़ आना, हाथ में कई बार जो होता है चटकने कटकटाने की बार बार आवाज़ें आना। तो हम इससे परेशान हैं। ये क्यों हो रहा है हमारे साथ में, इसकी वजह क्या है और इसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं। देखो, आपको बहुत सारे, अगर आप यूट्यूब पे जाएंगे तो बहुत लोग आपको बताएंगे आप ये लीजिए, वो लीजिए, ये खाइए, वो खाइए। हालांकि मैं बताता हूँ, सुनना पहले ध्यान से। हम जड़ पे बात कर रहे हैं, सुनो। अगर आपके साथ ये परेशानी होती है ना, हड्डियों में कटकटाने की आवाज़ आना, और ऐसे में आप अगर ब्रह्मचर्य पालन कर रहे हैं, ठीक है, तो देखिए उसमें बहुत सी चीज़ें हैं जो हड्डियों के लिए सही होता है। विटामिन डी अच्छा होता है, कैल्शियम अच्छा होता है, हरे पत्तेदार सब्जियां अच्छी होती हैं, दालें अच्छी होती हैं। अब सवाल देखो ये आता है, चीज़ें तो बहुत सारी हैं और हम आपको डाइट बता दें आप ये खाएंगे, ठीक है, लेकिन बात समझो, ये चीज़ें हो क्यों रही हैं आज, क्यों हो रही हैं। भाई ये चीज़ें एक समय तक पहले का टाइम भी था, लेकिन आज के समय में युवाओं के साथ सबसे ज़्यादा क्यों हो रहा है, उसकी वजह कहीं ना कहीं अपने शरीर की ऊर्जा का नाश करना। कहीं ना कहीं प्रमुख कारण एक यही है सबसे पहले तो। ठीक है, देखो, कुछ घर, सामान्य घर ऐसे जहाँ पे मिडिल क्लास, जो अपने फैमिली हो गई, हम सब जैसे मिडिल क्लास हैं, तो हम अपनी पूर्ति के लिए, अब जैसे कोई हमको कहते हैं भाई तुम काजू खाओ, कोई कहते बादाम खाओ, तुम अंजीर खाओ, तुम मखाने खाओ, के छुआरे खाओ। देखो, हर किसी के ये पॉसिबल है क्या? हर किसी के लिए क्या ये पॉसिबल है? ड्राई फ्रूट्स लेना जो आजकल इतने महंगे महंगे आते हैं, हर किसी के लिए पॉसिबल नहीं है। लेकिन लोग आते हैं, राय देख के चले जाते हैं, ठीक है। तो चीज़ें, लेकिन हमें सबको देख के चलना है। अब एक मिडिल क्लास फैमिली है जहाँ पे इतना उनके पास नहीं है, कुछ है जो खरीद सकते हैं, कुछ है जो नहीं खरीद सकते हैं। भाई कुछ कुछ तो ये भी होते हैं कि रोज़ की सब्जियां नहीं खरीद पाते हैं, होते हैं, मैंने ऐसे कई परिवार भी देखे हैं मेरे भाई। तो मेरी बात समझ रहे हो? अब ऐसे में अगर हम ऐसी परेशानी में हैं, जबकि हमारा बढ़ता खून है, चढ़ता खून है, अब हम ऐसी परेशानी में इसको रिकवर कैसे कर सकते हैं? देखो, सबसे पहले तो अगर तुम अगर विटामिन डी ले लो, कैल्शियम ले लो, तुम फलाने कहीं मेडिकल की दवा उठा के खा लो, तुम सब कुछ खा रहे हो, ठीक है, एक तरफ तुम सब कुछ खा रहे हो, तुमने जैसे तैसे अपना बजट बढ़ाया, तुमने खाना शुरू भी कर दिया, लेकिन फिर भी कोई असर नहीं होगा। जी हाँ, क्यों? क्योंकि तुम कहीं ना कहीं अभी भी अपनी ऊर्जा का नाश कर रहे हो, ठीक है। अगर आप सब कुछ अच्छा खाते पीते हैं, कहते हो ना भैया शरीर में नहीं लगता भोजन, इसके ऊपर मैं खैर अलग से वीडियो लाऊंगा, लेकिन अभी हम हड्डियों की बात कर रहे हैं, तो ऐसे ही समझो, अगर आप मास्टरबेशन कंटिन्यू रखते हैं, मास्टरबेशन करते हैं, 2-3 दिन ब्रह्मचर्य करते हैं, खाली मास्टरबेट करते हैं, और खूब अच्छा अच्छा खाते हैं, आपको भी है कि हाँ यार मेरे घर परिवार में तो ऊपर वाली कृपा है, सब कुछ अच्छा खाता पीता हूँ भाई साहब, सब कुछ अच्छा खाता हूँ, ठीक है, कैल्शियम चाहिए कैल्शियम है, विटामिन चाहिए विटामिन, सारे प्रकार के विटामिन मिल जाते हैं भाई, और सब कुछ खाने के बाद भी तुम ठीक नहीं हो पा रहे क्योंकि तुम लगातार वीर्य नाश कर रहे हो। देखो, जो ये सीमन है, ये जो वीर्य है, ये हमारे शरीर का सार है, इसको तुम्हें समझना होगा। ये अगर हमारे शरीर में रहेगा तो तुम्हारी हड्डियां भी मजबूत बनेंगी, ठीक है, तुम्हारा शरीर भी मजबूत बनेगा, तुम्हारा मानसिक संतुलन जो आज हमारे युवाओं का खोया हुआ है, वो जो बावले हुए पड़ रहे हैं, ये आपका दिमाग आपका सही होगा, एक जान रहेगी आपके शरीर में एक रौनक रहेगी, समझ रहे हो, एक भीतरी एक ताकत रहेगी आपके अंदर, अगर आप वीर्य की रक्षा करते हैं, यानी कि ब्रह्मचर्य पालन करते हैं, ठीक है। बाकी ढेर सारी लिस्ट आपके सामने रख दी जाए, ये खा लो, ये खा लो, ये खा लो, लेकिन मेरे भाई, जब तक, ऐसा मैं ये नहीं कह रहा कि खाने से कुछ नहीं होगा, लेकिन अगर आप ब्रह्मचर्य पालन करते हो और साथ में ये डाइट फॉलो करते हो, जैसे कि भाई आप दूध डेयरी के प्रोडक्ट्स ले लो, हरे पत्तेदार सब्जियां खाइए, ठीक है, अगर आपका बजट अच्छा है तो ड्राई फ्रूट्स वगैरह खाइए, अगर आप ब्रह्मचर्य के साथ साथ ये चीज़ें भी लेते हैं अपनी डाइट में, तो आपको महीने भर के अंतराल में आपको जो है फर्क दिख जाएगा कि हाँ यार भाई हड्डियों में जान आने लगी। ये एकदम से ठीक नहीं होंगी, अपनी गलतियों को सही करना, अपनी दिनचर्या को सुधारना, अपने रूटीन को सुधारना, तब जाके होगा। कई भाई ऐसे कहते हैं भैया हम कसरत करते हैं, कटकटाने की आवाज़ आती है, कई बार तो डर लगता है, झंझनाहट आती है, कई बार डर लगता है कि कहीं कुछ गड़बड़ नहीं हो जाए, तो होगी, क्योंकि शरीर में से तुम पूरा एक तत्व निकाल रहे हो, तुम खाते हो पीते हो, ये तुम जो भी प्रोटीन खा रहे हो, विटामिन खा रहे हो, कैल्शियम खा रहे हो, विटामिन सी, विटामिन डी, विटामिन ए, जो भी खा रहे हो, कहीं ना कहीं शरीर में जाता है, पाचन तंत्र के माध्यम से जो वेस्ट होता है वो निकलता है, जितने शरीर को जरूरत होती है शरीर वो ले लेता है, उसके बाद वो पच जरा सा वो फिर उसकी मात्रा में वीर्य बनता है। आपने खूब अच्छा महंगा महंगा खाया पिया, फालतू था वो निकल गया, जितनी शरीर को नीड थी उसका उसने जाके भैया जरा सा वीर्य बनाया, अब वो भी तुम निकाल देते हो, तो कहाँ से कोई विटामिन कैल्शियम प्रोटीन तुम्हें ये सब मिलेगा भाई? नहीं मिलेगा। समझ रहे हो? तो पहले ब्रह्मचर्य का पालन, और उसके बाद आप जो भी खाते हैं, आप मिडिल क्लास हैं, आप सब्जी खाएं, आप दाल खाएं, आप दूध डेयरी के प्रोडक्ट लें, ठीक है, अगर आपका बजट है तो आप अच्छी थोड़ा और ड्राई फ्रूट वगैरह अपना सेवन अच्छा रखें, खान पान अच्छा रखें, बाहर का कुछ भी तला गला भुना ये सब खाने से बचो, मोमो कचौड़ी पिज्ज़ा चाउमीन इन सब से दूरी बना लो, ठीक है ना। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। बाकी अब मैं एक वीडियो लेके आऊँगा जिसमें बात करूँगा कि ब्रह्मचर्य में हम वजन कैसे बढ़ा सकते हैं और ब्रह्मचर्य में हम वजन कैसे कम कर सकते हैं। ये दोनों
और साथ में डाइजेशन प्रॉब्लम, ये तीनों का मैं एक ही वीडियो बना के लेके आने वाला हूँ, जिसमें मैं अच्छे से आपको एक्सप्लेन करूंगा, समझाऊंगा। ठीक है, चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में भाइयों, धन्यवाद।